ये बहुत ही खतरनाक कुत्ता है। ये अपने मुंह में कांटे वाला पंजा भरता है और चिंगम की तरह चबा के। इसके डर से ये छोटी कुत्तियाँ छिप जाती है। तभी साला कुत्ता आता है और पाइप घुमा के अपने आगे दीवार खड़ा कर देता है। खत्म हो गया भैया मैटर। फिर उसको उठाता है और गाड़ी स्टार्ट कर। ये छोटी कुत्तिया छोटे लाल का था और ये बड़ा कुत्ता बड़े लाल का था। ठीक है समझ गया। तभी कुत्तिया को देख लेता है तो छोटे लाल शर्ट में छिपा के जाने लगता है, लेकिन रस्सी पकड़ लेता है। ऐसा मत करो मेरी जान। फिर बड़े लाल कुत्तिया को डराने लगता है। पर तभी कुत्तिया झाड़ू में छिप जाती है तो कुत्ता उसे ढूंढने लगता है। किधर है बे? तभी कुत्तिया निकल जाती है। अरे साला। कुत्ता उसे पकड़ने जाता तो फिर कुत्ता तावा लेके कुत्ता कुत्तिया को डराती है और पेट से, फिर जाके डराती है और कुत्तिया वहाँ से भाग जाती है।